मम्मी मम्मी चोमू ने मेरे सारे खिलौने तोड़ दिया। अरे बेटा क्या हुआ तुझे, क्यों रो रहे हो? और तुम्हारी सर्दी जुकाम कहाँ से आ गई? कहाँ खेल रहे थे तुम दोनों, क्या हुआ? मम्मी चोमू के साथ मैं खेल रहा था, मेरे सारे खिलौने तोड़ दिया। ये खिलौना तो बुरी सत्यानाश हो गया। अरे ओए भिखारी, खुद तो खिलौना खरीद नहीं पाते और दूसरों के खिलौने तोड़ते रहते हो। तुम्हें पता भी है खिलौना कितना महंगा आता है? आंटी हम दोनों साथ में ही तो खेल रहे थे और गलती से मेरा हाथ से टूट गया तो मैं अब क्या करूँ? चोमू देखो मैं कुछ नहीं जानता, ये खिलौना बहुत महंगा आता है, अब तुमको ही नया खरीद कर ला कर देना पड़ेगा। अरे यार ये लोग सुबह सुबह इतना शोर क्यों मचा रहे? मोली क्या हुआ? तुम्हें दिखाई नहीं दे रहा ये बिट्टू को खिलौना चोमू तोड़ दिया है। अब बताओ खिलौना कौन खरीद कर देगा? अरे यार दोस्तों अब मैं इसे क्या बताऊं कि इतनी छोटी सी खिलौने के लिए झगड़ा नहीं करते हैं। अरे मोली तुम्हें थोड़ा भी शर्म वरम है कि नहीं? इतनी छोटी सी खिलौने के लिए कोई झगड़ा करता है? दोनों साथ में ही तो खेलते हैं और तुम इसे अकेले इतने गाली दोगे तो क्या करेगा वो? पता नहीं कहाँ कहाँ से लोग आ जाते हैं। चल चोमू चलते हैं यहाँ से, तुम अपनी आंटी के बातों पर बिल्कुल भी ध्यान मत देना। दोस्तों चोमू के लिए इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना।